क्या तुमने कभी ऐसे जानवर देखे हैं जिन्हें देखकर लगता है कि ये तो पक्का जिम जाते होंगे, तभी तो ऐसी मस्कुलर बॉडी बनाई है। अब ये मत सोचना ये कोई एआई जनरेटेड वीडियो होगी, क्योंकि ये बॉडी बिल्कुल असली है और इनकी इस बॉडी के पीछे का कारण है मायोस्टेटिन डेफिशिएंसी। दरअसल मायोस्टेटिन एक ऐसा प्रोटीन होता है जो मसल ग्रोथ को कंट्रोल में रखता है, लेकिन कुछ जानवरों में म्यूटेशन के कारण इस प्रोटीन का लेवल लो हो जाता है और फिर उनकी मसल ग्रोथ बहुत तेजी से होती है, जिस कारण कुत्ता, बिल्ली, घोड़ा, इंसान, इस म्यूटेशन वाले सभी जानवर मस्क्यूलर बन जाते हैं।